आज जानेंगे पोल्ट्री में होने वाले सीआरडी के बारे में। सीआरडी का मतलब क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिजीज यानी सांस लेने की बीमारी। सीआरडी क्यों होती है? 1. माइकोप्लाज्मा गलीसेप्टिकम जीवाणु। 2. फार्म में बर्ड्स की भीड़-भाड़। 3. मौसम में बदलाव। 4. वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन। 5. फार्म में अमोनिया गैस। 6. गंदा पानी और फीड। सीआरडी के लक्षण। 1. चिंकना। 2. खार आवाज। 3. खुले मुंह से सांस लेना। 4. नाक से पानी आना। 5. चेहरे पे सूजन। 6. आंख से पानी आना। 7. वजन कम होना। सीआरडी का यूपीए। डॉक्टर की सलाह से एंटीबायोटिक्स देना जैसे कि टाइलसिन। फार्म मैनेजमेंट। साफ पानी, इलेक्ट्रोलाइट, अच्छा वेंटिलेशन। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए विटामिन और प्रोबायोटिक देना। बर्ड्स में ज्यादा भीड़भाड़ न होने दें।